गुड मॉर्निंग। श्री नंदी विश्वविद्यालय द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा 9 का विषय विज्ञान पाठ नंबर 10, नाम नहीं लिखा है आपके लिए, पाठ का नाम है साउंड, ठीक है, यानी कि ध्वनि। आज ध्वनि पढ़ेंगे तो अपन ध्वनि के बारे में अपन ध्वनि की परावर्तन तक पढ़ चुके थे, यानी कि अनुरणन भी अपन लोगों ने पढ़ लिया था कि रिफ्लेक्शन क्या होता है। अपन ने ई को भी पढ़ लिया था कि पराध्वनि क्या होती है। अब अपन इस पे आ गए थे कि ध्वनि के बहुल परावर्तन के उपयोग क्या है। तो उपयोगों में सबसे पहले यूज ऑफ द मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ये आज अपन पढ़ते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों ने देखा होगा मेगाफोन, जितने भी लाउड स्पीकर हैं, शादी वगैरह में जो शहनाइयाँ बजती हैं, वो अपनी ध्वनि को सभी दिशाओं में ना फैला करके एक विशेष दिशा में अपनी आवाज़ को पहुंचाती हैं, जिसके द्वारा एक आगे का भाग इन सभी शहनाइयों का एक बाग यंत्र जितनी भी होती हैं आगे से खुला रहता है, जैसे तुरई का नाम सुना है। तो उनके द्वारा एक निश्चित दिशा में ये ध्वनि पहुंचती है और हमारे कानों तक पहुंच जाती है। यानी कि मेगाफोन्स और द लाउड स्पीकर हॉर्न द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट such as the tremolo and the शहनाइज are the designed to the send sound to the particular direction without the spreading in the all the direction and the so आपकी फिगर में आप देख लेना कि उसका जो साउंड है ना आगे को खुला रहता है। तो इन द दिस द इंस्ट्रूमेंट इन ए ट्यूब फॉलोअप बाय द कॉनिकल ओपनिंग, मतलब इनका जो आकार होता है शंकु के आकार का होता है, जिसके कारण ये रिफ्लेक्ट द साउंड ऑफ द सक्सेसफुली द जज मोस्ट ऑफ द साउंड वेव्स फ्रॉम द सोर्स इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन टूवर्ड इन द ऑडियंस। हम लोगों तक इस शंकु के आकार के खुले होने के कारण ध्वनियाँ एक निश्चित दिशा में जाती हैं, कहीं भी नहीं फैलती। इसके द्वारा हमारे कानों तक आवाज़ पहुंच जाती है। सेकेंड पॉइंट अपन पढ़ते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, नाम सुना होगा, जिसको डॉक्टर के कान में लगा रहता है, सब लोग उसको आला के नाम से जानते हैं। वह विज्ञान का नाम उसका है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप आपने देखा होगा कि जो आला रहता है, डॉक्टर अपने कानों में लगा करके हृदय की गति को सुनता है कि जो अपने हृदय है या फेफड़ों में उत्पन्न जो खराश टाइप की उत्पन्न होती है खांसी समय, तो उस समय भी डॉक्टर आपके लिए यूज करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इनके द्वारा हमें धड़कनों की जो ध्वनि होती है वो टकराने के कारण, उससे जब टकराती है ना स्टेथोस्कोप के साउंड से, तो ये परावर्तन के पश्चात डॉक्टरों के कानों तक हम लोगों तक मतलब डॉक्टर के कान तक पहुंच जाती है, जिससे डॉक्टर को उस चीज़ की कंडीशन का मालूम चल जाता है कि खराश जब उत्पन्न होती है तो फेफड़ों को फैलने में दिक्कत टाइप का उत्पन्न होता है, तो वो समझ जाते हैं कि इनको कफ आ रहा है। ऐसे हृदय की गति, किसी के लिए अगर दिल में छेद वगैरह हो तो उसकी गति का भी मालूम चल जाता है कि स्पंज होने में, फैलने में हृदय को क्या होता है। तो स्टेथोस्कोप है क्या? मतलब एक ऐसा यंत्र, चिकित्सीय यंत्र, जो शरीर के अंदर मुख्यतः हृदय तथा फेफड़ों में उत्पन्न होने वाली ध्वनि को सुनने के काम में आता है। यानी कि स्टेथोस्कोप इज ए मेडिकल इंस्ट्रूमेंट यूज द लिसनिंग टू द साउंड। तो प्रोडक्ट इज द विथ इन द बॉडी, मैनली द हार्ट ऑफ द लंग्स। इन द स्टेथोस्कोप द साउंड ऑफ द पेशेंट heartbeat reaches the doctor's ear by the multiple reflection of the sound as the so। तो आप अपनी फिगर में देख लीजिए कि किस प्रकार डॉक्टर साहब किसी को जब चेक करते हैं तो कहाँ लगाते हैं, तो हृदय की गति सुनने के लिए। तो दूसरा पॉइंट आपका हो गया। फिर इसके बाद एक और उपयोग है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि किसी जो हॉल होते हैं, तो हॉल या जिस सभी सम्मेलन वगैरह, बड़े बड़े सिनेमा हॉल होते हैं, इनकी जो छतें होती हैं वो वक्राकार टाइप की लगाई जाती है, कॉन्क्रीट हॉल होते हैं, ठीक है ना। इन कॉन्क्रीट हॉलों में क्या होता है कि जब ध्वनि को जब बोली जाती है ना, तो ये ध्वनि सभी जगह समान मात्रा में पहुँचती है। कोई सी भी चीज़ का आप बोल सकते अनुरणन नहीं होता, नहीं कि रिफ्लेक्शन, अपन बोलेंगे कि रिफ्लेक्शन नहीं होता, रिवाइलाइजेशन नहीं हो सकता। इसलिए इनकी जो छतें होती है वो वक्राकार बनाई जाती है। तो जनरली द सेलिंग ऑफ द कॉन्सेप्ट हॉल, conference hall and the cinema hall are the covered, so the sound of the reflection reaches all the corner of the hall
तो आप देखेंगे कंसर्ट हॉल जो सम्मेलन कक्ष तथा सिनेमा हॉल की छतें कैसी बनाई जाती हैं, वक्राकार बनाई जाती हैं, जिससे कि परावर्तन के पश्चात ध्वनि हॉल के सभी भागों में पहुंच जाए। ऐसा आप अपनी बुक में जो फिग बनी है उसके द्वारा आप देख सकते हैं। फिर आगे आ जाते हैं पर श्रव्यता का परिसर की रेंज ऑफ द हेयरिंग। रेंज ऑफ द हेयरिंग है क्या, अपन लोग जितनी भी हम सब जानते हैं, हम सभी आवृत्ति की ध्वनि को नहीं सुन सकते, जितनी भी ध्वनि है। आज आप सो के देख लीजिए, अगर सोओगे वो आपके पास में कोई बगल में लेटे होगा, अगर वो उठ के चला जाए तो इंसान को पता नहीं चलने वाला कि क्या है। लेकिन एक छोटा सा बच्चा, मैंने बताया था कि एक छोटा सा बच्चा अगर एक दिन का है, अगर उसके साथ में उसकी माँ लेटी हुई है, कितने भी आराम से उठे तो उस बच्चे की नींद खुल जाती है। मतलब ये ध्वनि है, मतलब वो बच्चा उस ध्वनि को सुन सकता है। ऐसे ही कुत्ते के पास में भी अपन आराम से, कितने भी आराम से निकलो, कुत्ता सो रहा होगा तो तुरंत कुत्ता उठ जाएगा और भौंकने लगेगा। ये रेंज, तो ये रेंज है, मतलब कि किस, अपन लोग भी सभी रेंजों की आवाज़ें नहीं सुन सकते हैं। कुछ रेंजों की आवाज़ अपनों के कानों तक आती ही नहीं हो। अधिक रेंज की आवाज़ अगर आप ज़्यादा सुन लें तो आपकी कानों में से आवाज़ सीटी टाइप की आवाज़ें आने लगती हैं, साउंड बजने लगते हैं और ऐसे लगता है कि अब आवाज़ ना हो। तो ये रेंज परिसर तो अपन लोग सब जानते हैं कि द audible the range of the sound human beings the extends from about 20 hertz to 20,000 hertz, यानी कि 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की ध्वनियाँ होती हैं। कम से कम अपन ने बोला था कि चिल्ड्रन अंडर एज द ऑफ द 5 ईयर, चिल्ड्रन अंडर एज द 5 ईयर सम द एनिमल्स सच डॉग्स कैन हेयर अप टू 15 हर्ट्ज। ये जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं तथा कुछ जंतु हैं जैसे कुत्ते, ये 25 हर्ट्ज तक की ध्वनियाँ सुन सकते हैं। जैसे जैसे इंसान की एज बढ़ती है ना, तो सुनने की जो क्षमता होती है वो भी कम होती जाती है, ठीक है ना। तो इसके आधार पर अपन बोल सकते हैं कि ग्रो द ऑर्डर देयर एयर बिकॉज एज द पीपल जो ग्रो, जैसे पीपल ग्रो करेंगे तो ऑर्डर देन द ईयर्स बिकॉज लेस सेंसिटिव टू द हायर फ्रिक्वेंसी, मतलब इनके लिए सुनने के लिए उच्च आवृत्तियों की आवाज़ों की ज़रूरत पड़ती है। अगर किसी के घर में बुजुर्ग व्यक्ति हो तो वो भी उससे कुछ खाने के बोलो तो वो एक बार में सुनते नहीं, जोर से बोलना पड़ता है कि खाना खा लीजिए, तब वो कहते हैं हाँ क्या। इसी प्रकार हम जानते हैं कि जो रेंज, जो परिसर होता है वो कितना होता है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक का होता है। 20 किलो हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की ध्वनियों को हम क्या बोलते हैं, पराश्रव्य ध्वनियाँ कहते हैं। और इस ध्वनियाँ पराश्रव्य ध्वनियाँ, और 20 हर्ट्ज से कम तक की जो आवाज़ होती है उनको 20 हर्ट्ज से उनको बोलते हैं अपश्रव्य ध्वनियाँ। तो अपन नेक्स्ट पॉइंट ये रेंज का हो गया, तो अपन रेंज के बाद देखते हैं पराध्वनि के अनुप्रयोग। इसमें एक पॉइंट और डालते हैं कि अब श्रव्यता का परिसर आपने देखा होगा, कुछ जिन लोगों को कम सुनाई देता है उन्हें ये यंत्र की, ऐसी यंत्र की आवश्यकता होती है कि ये अच्छे से ज़्यादा ये सुन लें। तो इनमें एक छोटा सा एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र होता है जिसमें एक छोटा सा माइक्रोफोन या उसमें एम्पलीफायर व एक स्पीकर लगा होता है। तो पीपल विद द हायरिंग लॉस में नीड ए हायरिंग एड। तो ये हायरिंग एड एंड द हायरिंग एड्स रिसीव साउंड द थ्रो इन द माइक्रोफोन। The microphone conveys the sound waves to the electrical signal. These electrical signals in the amplified by the amplified electrical signals are the given to the speaker of the hearing aid. The speaker conveys the amplified electrical signal sound the same to be the ear clear है। मतलब ये है कि जिन लोगों को कम सुनाई देता है उन्हें इस यंत्र की आवश्यकता पड़ती है। इस यंत्र में छोटा सा माइक्रोफोन लगा रहता है। माइक्रोफोन के साथ इसमें ध्वनि के लिए इनको विद्युत संकेतों में बदलने के लिए इनमें इलेक्ट्रॉनिक यानी कि एक एम्पलीफायर भी लगा रहता है। तो इन एम्पलीफायर में विद्युत संकेतों को परावर्तित कर देता है और ये स्पीकर द्वारा ध्वनि की तरंगों को परावर्तित कर दिए जाते हैं। ये ध्वनि तरंग कान के जब डायफ्राम से टकराते हैं या डायफ्राम पर जब आपतित होते हैं तथा व्यक्ति को, तो इस व्यक्ति के लिए सब कुछ साफ साफ सुनाई देता है। इसके बाद
अपन आगे आ जाते हैं और पराशब्दी ध्वनि के अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशन ऑफ द अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड है क्या? तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इनके अनुप्रयोग की। तो पराध्वनि जो उच्च आवृत्ति की तरंगें होती हैं इनको अपन पराध्वनि तरंगें कहते हैं। इनका उपयोग किस किस चीज़ के लिए किया जाता है इनके लिए जानने के लिए अपन एक बात करते हैं कि जैसे मान लीजिए कुछ वस्तुओं को हमें साफ करना है, कुछ कलपुर्जे हैं मशीन के जिनके अंदर तक अपने हाथ नहीं पहुंच पाते, उंगली नहीं पहुंच पाए, कोई ब्रश वगैरह नहीं पहुंच पा रहा, तो उनको क्या करते हैं, उनको एक विलयन में डाल देते हैं। उस विलयन में डालने के बाद उनके अंदर पराशब्द ध्वनियाँ प्रयोग करते हैं। तो जो पराशब्द ध्वनि के कारण वो विलयन हिलने लगता है, हिलने के कारण उस जो कलपुर्जे में जो कुछ भी अंदर कचरा वगैरह है वो पूरा साफ हो जाता है। जिन वस्तुओं को हमें साफ करना होता है उसी विलयन में डालते हैं और उस विलयन में हम पराध्वनि तरंगों को प्रवेश कराते हैं जिससे धूल, चिकनाई आदि के कण पूर्णतः से साफ हो जाते हैं। तो पराध्वनि के लिए बोलते हैं कि अल्ट्रासाउंड इज जनरली यूज द क्लीन पार्ट ऑफ द लोकेटेड इन हार्ड टू द रीच प्लेस। फॉर एग्जाम्पल अपन बोलते हैं कि स्पिरल ट्यूब और शेप्स पार्ट। तो इलेक्ट्रॉनिक components etc the object of the cleaner are the placed in a waves are the sent into the solution। तो अपन उस सॉल्यूशन में ऐसी चीज़ों को डालना है उस विलयन में जिन वस्तुओं को हमें साफ करना होता है। और साफ करने के लिए उनमें डाल देने पे फिर क्या करते हैं अपन उसमें ऐसी अल्ट्रासोनिक वेव्स आर सेंड करते हैं कि वो अपने आप ही साफ हो जाए। फिर इनके बाद हम कुछ ऐसी चीज़ों का, कुछ धातुओं का भी मालूम करना है तो धातुओं का भी मालूम कर लेते हैं कि धातुओं कहीं जब बड़े बड़े पुलिया बन रही हो तो उनमें जो बड़े बड़े पिलर लगाए जाते हैं तो उनमें हम बड़े बड़े उन साउंडों का उनका प्रयोग करते हैं, अपन उनका गाटर का प्रयोग करते हैं। तो उनको जानने के लिए अपन लोग कि टूटा कहाँ है तो ये बहुत बड़े बड़े जो वैज्ञानिक होते हैं या इंजीनियर होते हैं उनको चेक करते हैं। तो जब इनमें जब अल्ट्रासाउंड की पराध्वनि प्रयोग की जाती है तो इनमें जब प्रवाहित की जाती है तो कुछ अल्ट्रासाउंड वाली पराध्वनि वापस लौट आती हैं। तो जहाँ टूटा होता है वहाँ से वापस लौटती है तो उन्हें मालूम चल जाता है ये कहाँ टूटा हुआ है या इसका उपयोग नहीं किया जा सकता। ये पराध्वनि के दो उपयोग हो गए आपके अनुप्रयोग। आप अपने नोट्स तैयार करते रहें और आपको किसी भी बात की समस्या का समाधान करना है तो अपने विद्यालय में आकर के संबंधित टीचर से संपर्क करें। थैंक यू।